जय जगन्नाथ सांग मैंने चलतु आज बनैबा विंटर स्पेशल क्विक एंड इजी बादाम पकोटा रेसिपी जहाँकि छुआठू बड़ समस्तंकर अति प्रिय होता है। से गोटे मिक्सिंग बाउल रे गोटे गिना भरिकिना बादाम नेली से देमा 2 चामच बेसन 2 चामच चाउल गुंड स्वाद अनुसार लुण आधा चामच लंका गुंड पकोडार भल टेस्ट पाई एथिरे दबा आधा चामच चाट मसला आधा चामच आमचूर पाउडर फाळे लेंबूर रस सबुजाक जिनिस एठारे दे सारा पर प्रथमे सबुजाक जिनिस को ड्राए ही मिले ना जिते बेले सब जिनिस मिसीज से अल्प अल्प करिकी पानी देकिना सब मसला बेसन आउ बादाम को भलकर मिले ना मुझे अदा रसुण पेस्ट भी यूज कर भूली जाइली आपण यहाँ प्रथम भी यूज करें अदा रसुण पेस्ट देखिए भलकर मिले नेली बादाम रे सबुजाक मसला कोट हो गला यहाँ एभली भाव में ही कोट करेंगे ज़्यादा पतला करेंगे एबे बादाम को छाणीबा एकदम हाई फ्लेम रे हॉट ऑयल रे सबुजाक बादाम को देकी एभली भाव में फोक साहाଯ୍य रे एभली भाव में टिके टिके ब्रेक करनेबा जहाँ फल कि जोड़ी जाइथिबा बादाम सबू एक्स्ट्रा हो जिवो एकदम हाई फ्लेम रे 2 ରୁ 3 मिनिट प्राय फ्राए करनेबा 2 मिनिट पर देखि पार्थिबे गोल्डन कलर आसी गलानी एबे एथिरे देबा अल्प भूसंग पत्रर बासना ए पकोड़े बहुत बढ़िया लगी थाए। भूसंग पत्र देला परे मध्ये आ 1 मिनिट पर फ्राए करिकी बाहर करि नेबा तैयारी हो गला मोर सुपर टेस्टी आ इजी बादाम पकोड़ा रेसिपी। वीडियो पसंद आसिले लाइक शेयर